अस्सलाम वालेकुम। ये जी PPRC की वायरिंग कंटिन्यू। ये जी बच्चे काम कर रहे हैं और सीख रहे हैं कैसे वायरिंग करनी है। बत्ती 25 की टी लगा के ऊपर परली साइड से बत्ती 25 दी साकेट लगाओ, ऊपर बत्ती अद्धी दी एल्बो लगाओ। शावर उस साइड का भी मुकम्मल हो जाएगा, इस साइड का भी मुकम्मल हो जाएगा। 32 mm की वायरिंग इसलिए है ना कि फ्लो पूरा रहे और कंबाइंड वायरिंग ही सिमिलर हो जाए। ये कमोड के लिए, बल्कि वो आगे कमोड है और ये यहाँ पे WC आएगा। इसकी सीवरेज अभी होनी है ऊपर। ये अभी शटरिंग वाले जो हैं इन्होंने प्लेटें वगैरह उतारनी है, उसके बाद ये सीवरेज का मरहला होगा। डैमेज होने के खतरे से हमने सीवरेज डाली अभी। सीवरेज के लिए काफ़ी हुआ बच्चों ने। सीवरेज का पाइप नीचे जा रहा है फर्स्ट फ्लोर पे, ग्राउंड फ्लोर पे जा रहा है। ये यहाँ से गेट लाइन का पाइप इधर से आएगा, एक वो दूसरे वॉशरूम के लिए वहाँ से रखा हुआ है। ये वायरिंग नीचे से आ रही है। यहाँ गीज़र के लिए जगह चाहिए, वहाँ ये जो है वॉशिंग एरिया। वॉशिंग एरिया लॉन्ड्री मीन्स ये किचन है। डोंट टॉकिंग इन सराकी। कुछ सब्सक्राइबर्स हैं वो सराकी नहीं समझ सकते, पंजाबी में उर्दू में बात करें। आपने कहा कि वन चावा अच्छा नहीं है, थोड़ा इसका मतलब समझाएं तो, मतलब बताएं। थोड़ा ले आए, थोड़ा चावा, थोड़ा चावा तो थोड़ा चलावा तो क्या बात हो जरे मारो तो वाले तो पिटे करो तो मुकम्मलतुन करेतुन वन कौन थी तुन मुकम्मल है। वो पोर्शन दी क्या ना दी थी ना, ये थी ना। चलो ये मुकम्मल कर लो। ये भी देखो कि ऊपर शटरिंग वाले ने पाइपिंग सीवरेज उतारनी है, ऊपर प्लेटा उतारनी ने, डैमेज ना हो थोड़े पाइप।
सिक्योर कितना करांगे? बाहर वाले पाइप नहीं सी पाने चाहिए ना, ये ना बेटे, बाहर वाले पाइप ना पाइए एवं नहीं, ए जेडे पाइप ने ए पाइप ना पाइए पाती जुलू ए जी नाली तो जॉइंट होया पे होया रहन दो ए तो होए पे ने ए उतार दो इथों इथों डिस्कनेक्ट कर दो किचन के पाइप उतों उतार के दीवार से छड़ दो थले फिर जॉइंट कर लांगे ठीक है। लॉन्ड्री एरिया पिछला वाशरूम की फिटिंग मुकम्मल करो। प्लग करो पॉइंट सारे प्लग करो 25 सदी के प्लग टिपल ना छुटे भाई। टेप दूसरी चेक पहले वाली पुरानियां देख लो, चलो यही लगा रहे। ये पहले गैस का पॉइंट था इधर, तो फिर ये इलेक्ट्रिशियन का कहना था कि यहाँ पे हमने एलसीडी का पॉइंट देना है, एलसीडी आएगी, और फिर हमने एक साइड पे गैस का पॉइंट एक साइड पे कर दिया। ये नीचे फिटिंग मुकम्मल है और फर्श जो है वो मिस्त्रियों ने लगा दिए। ये नीचे किचन का सेटअप है, ये गैस का पॉइंट। ये नीचे वॉशरूम है बेडरूम के लिए। गिराज में एक यहाँ बीप का लगेगा, और ये गिराज के पानी जो है ना ये निकालने के लिए यहाँ एक पीट रख दिया गया। ये किचन का पानी ऊपर से आएगा गटर लाइन में, और ये ऊपर बारिश के पानी के लिए है। ये नीचे गोदाम है, इसमें भी एक वॉशरूम है, किचन है। ये भी हम आपके साथ जो काम होगा तो इंशाल्लाह शेयर करेंगे। ये भी ये किचन के ऊपर ड्रेन है इसके लिए, और ये ऊपर बारिश के पानी के लिए। ये पोर्शन में नीचे वायरिंग हो गई है। अब ये है मिस्त्री जो है ना ये अपने काम के लिए कोशिश में लगे हैं कि चाल बने इनकी। ये वायरिंग का सामान जो है ये असली पंजाब इंडस्ट्री का माल हमें सामान दिया गया, हम उसी को यूज़ करेंगे। यहाँ पे सेम ही नक्शे हैं सारे, 11 बाथ हैं, 5 किचन है, सेम ही नक्शे हैं सारे। ये कमोड है, ये फ्लश है, ये WC, ये वैनिटी है, और ये ड्रिल है। ये सामने गीज़र है नीचे के लिए अलग गीज़र के पॉइंट है। ये UPVC का सामान पड़ा है सीवरेज का। यहाँ पे भी ये इलेक्ट्रिकल है, एक बदतमीज़ उसका सामान पड़ा। ये पी ट्रैप है, जो कंक्रीट थोड़ा सा है वो ऊपर नीचे से हमने कवर किया हुआ, कोई परेशानी नहीं होगी इंशाल्लाह। ये शावर, ये वैनिटी,
ये WC है ऊपर, उधर ये शावर के पॉइंट है, और ये इधर नीचे वैनिटी है। लेकिन ये मिस्त्री हजरात ने अपना उल्लू सीधा किया हुआ है, सारा सामान इधर फेंक के। ये UPVC की वायरिंग है जो ऊपर इस्तेमाल होगी। ये बच्चों ने पाइप कवर किए हुए हैं। ये दे बिल्कुल दीवार के अंदर है पाइप, कोई भी ऐसी परेशानी नहीं होगी। ये बदतमीज का ग्राइंडर है, और ये इधर किचन है, किचन की ड्रेन है। ये हमने ये बाहर गिराज में पॉइंट किया हुआ पानी वगैरह, इसके इस्तेमाल के लिए ये गैस का पॉइंट है। काफ़ी लोग बदतमीजी से काम करते हैं इधर, लेकिन ये ना प्लम्बर जो हैं वो समझदार होते हैं, वो सबको हैंडल करते हैं। और ये जो भी ऐसा वैसा कोई जाहिल नज़र आए उसकी बात के कान नहीं धरते, अपने काम से काम रखते हैं। ये गैस के मीटर के लिए ये ड्रेन ज़रा गेट से परली तरफ जाएगी। ये अंदर जो है ना ये कंट्रोल आते पहले कंट्रोल दिया हुआ गेट वाल के में वाल लगा हुआ एक। ये जो है नीचे गैस का पॉइंट दिया हुआ है। बाजू का जनरेटर या कहीं कोई सेरेमनी वगैरह में यहाँ यूज़ में आता है, बड़ा कोई खाना वगैरह के लिए जो बाइक से जो है ना ये कुक आते हैं। ये शादी वगैरह की तकरीब के लिए अक्सर ऐसा होता है कि गैस वगैरह से जो है वो कुकिंग की जाती है, उसके लिए आउटसाइड पे एक वहाँ पे पॉइंट दिया हुआ है। चलें जी, माशाल्लाह आज के लिए इतना ही। मज़ीद कल इंशाल्लाह नई जगह पे आपसे नई जगह पे नया एक्सपीरियंस शेयर करेंगे इंशाल्लाह। चैनल को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, और वीडियो पसंद आए तो हमारी हौसला अफजाई के लिए लाइक भी कर दीजिएगा। अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह निगहबान।